ये इसलिए बिहेव ऐसा कर रही है क्योंकि इसका चिक हैच हुआ है वहाँ पे वो टंकी के पास। तो ये मुझे डाइवर्ट करने की कोशिश कर रही है। मैं जैसे उसके पास और जाऊँगा, ये देखो, ज़्यादा ना डिस्टर्ब करते हुए, ये छोटा चिक, ये ठीक है भाई, जा रहा हूँ अभी इसके पास जाऊँगा, ये और आगे भागेगी। ये अभी ये चली जाएगी अपने बच्चे के पास। ये पूरी से नागिन